तो आज मामा की बेटी ने बनाया आलू की बची हुई भुजिया का पराठा। तो मैंने जल्दी से आटा गूना, पेड़ा बनाया, आलू भरे, ऊपर से एक और मैंने रोटी बना के इसके ऊपर रख दी और ये मैंने अपने स्टाइल में कट लगाए हैं इस पे छुरी से। और ये हमारा पराठा रेडी हो गया। तवा हमारा बिल्कुल रेडी था, गर्म हो रहा था, देखें बिल्कुल सिक गया। एक साइड से घी लगाया, उसके ऊपर से जल्दी जल्दी इसको वीआईपी टी टाइम में चाय पराठा रेडी है। आलू का वीआईपी पराठा, मैंने वीआईपी चाय बनाई थी। कमेंट्स में बताइएगा कैसे लगा।